जो बच्चे तोतले होते हैं, बोल नहीं पाते हैं जल्दी, जिनको आवाज नहीं आ रही है, उनके लिए शंख में जल भर देना है रात्रि में, और ओम नमः शिवाय 21 बार मंत्र जपना है, सुबह में उस बच्चे को पिला देना है। ऐसे आप 45 दिन करिए, आपका बच्चे की स्पष्ट वाणी निकल जाएगी, अच्छा बोलने लगेगा, मीठा बोलने लगेगा। ये सारे प्रयोग है। और बाकी आप कोई भी शुभ संकल्प लेके शिव कथा में बैठते हैं तो भगवान महादेव आपके संकल्प को जरूर पूरा करते हैं। बोलो शंकर भगवान।